सारा देश में चाषी करिबे ट्रैक्टर प्रोटेस्ट। संयुक्त चाषी मोर्चा और किसान मजदूर मोर्चा पक्षरु ट्रैक्टर मार्च आंदोलन डाकरा दी। सारा देश में जिला और तहसील स्तर में ट्रैक्टर मार्च डाकरा देइछंती चाषी। यह 15टी स्थान में रेल रोक आंदोलन करने को चेतावनी देइछंती चाषी। सेपटे हरियाणार शंभू और खानौरी सीमार जारी रही चाषी आंदोलन। 20 दिन धरी आमरण अनशन में बसिछंती चाषी। सर्वनिम्न सहायक मूल्य समेत 13टी दाबी नहीं आंदोलन को ओह्लाइछंती चाषी। एही समय तृतीय थर दिल्ली चलो उद्यम करिछंती चाषी एवं सुरक्षा कर्मी सह मुहांमुही स्थिति भी देखा मिली। गत शनिवार दिल्ली चलो उद्यम बेले चाषी उपरकू पाणीमाड़ करथिले पुलिस कर्मी एवं सेमानकू दिल्ली रे प्रवेश कराई दे नथिले। चाषी विभिन्न समस्या नहीं शनिवार कृषि मंत्री केंद्र सरकार बैठक बसिथिला। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृहमंत्री अमित शाह और कृषि मंत्री शिवराज सिंह चौहान को यह बैठक बसिथिला। तेबे चाषी दाबी को नहीं एथिरे कोनोसी निष्पत्ति होइथिबा सूचना मिली। ब्यूरो रिपोर्ट NNS ओडिया।